guys, welcome back to another vlog. कैम चौका सा गाइस आज फिर से आ गया नया अंदाज के नए ब्लॉग के साथ। जरा नाश्ता वास्ता कर लेते हैं, टीवी देख नाश्ता कर लेते हैं, फिर जाते हैं कहीं पर जाना है, एक काम है, दिखा दो हम लोगों को। विराट को पार्थ और आयुष को स्टेशन छोड़ने के लिए भी जाना है, दिखाऊंगा हम लोगों को। A few moments later. हॉस्टल लगे सा ओलू जादूगर चुरासामा जादूगर लग रहा है, जादूगर जादूगर तनी बात જોઈએ ને આ કહો છે આ ઘરે બેઠોસના રસ્તામાં છે लिया लग से 1 hour later. गाइस पार्थ और आयुष अहमदाबाद जा रहे हैं। आयुष वहाँ पर कॉलेज करता है और पार्थ वहाँ पर जॉब के लिए जा रहा है। तभी उन लोग बताता हूँ अभी ले तो रहा है इसको, अभी जेरोक्स करने का सोचा भाई को, अभी जेरोक्स करवाने का सोचा। गए सो गाइस अभी जेरोक्स करवाई नहीं, ले तो रहा हो। क्या कर रहा है, ट्रेन छूट जाती है अभी देख, अभी दौड़ना पड़ेगा। ट्रेन है ऊपर से ये लेट कर रहा है, बोला जाओगे? अभी तो बहुत लेट हो गया है भाई, मतलब कुछ बोल नहीं सकते। चला चला क्यों चलो कहीं है 41 42 41 ला एपिसोड नहीं बाबा આવી वीडियोस મારી રીટેક લે કે દેખાતું લે પાછું होगा रुका लेट करो લે आयुष गाइस हम मैं और देव हेमू के लिए नौकरी भाई पार्थ भाई एपिजन सर क्या झुक के अच्छा चलो पाव बकरी को चलो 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 राम राम भाई साढ़े आना, राम राम भाई साढ़े आना। चली का पहला दिन क्या क्या राम राम एक बार बीच बार आए नहीं बीच बार आए नहीं भाई चल टाइम में था बता वीडियो कहाँ बना भाई अभी टिकट लिए बिना अहमदाबाद चले जाते हम लोग। मोरो वारो पर आओ सामने, मेरी बारी भी आएगी अभी अहमदाबाद के लिए। 1 hour later. काचबा हाय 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 करो हाय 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 એ શર્મા આપણે તું બોલતો ને તો કઈ કાચબા પાછો જ તો કાચબા જંગલી છે કોણ મૂવી માં ચાલે હા મારે છે જાય કે છેતુડી કઈ छोटो जाए लगेगा क्या जी पूजा पे कि नहीं और लेने सोने को तुम्हारे दोनों जैसा ही है आ बधाने गाम में आई इसकी शादी फिक्स हो गई है क्या? ओए तेरी शादी फिक्स हो गई है ना?
जेनी संगतानी ये देखो ना कार्ड संगतानी फैमिली कौन लखी जेनी संगतानी की शादी फिक्स हो गई है कौन 7 days तने फोटो आवे બધાય ના સામે વાળો છે ये बिहाइंड द सीन बना रहा है સામે વાળો